फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं स्पेस में अगर दो सेम मेटल के टुकड़े आपस में एक दूसरे से छुए तो वो परमानेंटली जुड़ जाते हैं। इस प्रोसेस को कोल्ड वेल्डिंग कहते हैं। फैक्ट नंबर 2, आप जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून प्लैनेट पे चल नहीं सकते क्योंकि वहाँ कोई सॉलिड सरफेस ही नहीं है। दरअसल ये सब प्लैनेट गैसेस से बने हैं और इन्हें गैस जायंट्स भी कहते हैं। फैक्ट नंबर 3, अगर आप प्लूटो पर जाने के लिए कमर्शियल प्लेन से उड़ान भरेंगे तो आपको वहां पहुंचने में 800 साल से भी अधिक लग सकते हैं।